NNI कवरेज रहस्य की खोज। उत्तराखंड राज्य के पिथौरागढ़ जिले में लगातार हो रही मूसलाधार बारिश से जनजीवन पूरी तरह अस्त व्यस्त हो गया है। भारी बारिश के चलते जहां जिले की सभी नदियां उफान पर हैं, तो वहीं नदी से हो रहे भूकटान के चलते नदी के किनारे गांवों को खतरा पैदा हो गया है। पिथौरागढ़ जिले के बंगापानी तहसील में गोरी नदी के किनारे बसे लुमती, मोरी और तल्ला गरुड़ी गांव में लगातार भूकटान हो रहा है। भूकटाव के चलते गांव के खेत और पेड़ लगातार नदी में समाते जा रहे हैं। ऐसे में गांव वाले अपनी जान बचाने के लिए घरों को छोड़कर सुरक्षित स्थानों पर चले गए हैं। लुमती में विकराल रूप में बह रही नदी ने सड़क को भी अपनी आगोश में ले लिया है। ऐसे में ग्रामीण नदी के ऊपर पहाड़ में रास्ता बनाकर आवाजाही कर रहे हैं। मुंशियारी तहसील के भदेली में 2 दुकानें नदी के तेज बहाव में बह गई हैं। धारचूला जो है बलुए के ऊपर बसा हुआ है। धारचूला यदि जाता है तो पूरा आर्मी से गला दी, मतलब जलजीबी तक कोई सुरक्षा करने वाला कोई चीज़ पैदा नहीं होती। जलजीबी तक जाएगा, जलजीबी के बाद पीपली की बात तो नॉर्मल सी है। उसके बाद झूलाघाट का नंबर आएगा, सारे जो है शारदा डैम टनकपुर में जमा जाएगा। भारी बारिश के चलते जिले के उच्च हिमालयी क्षेत्रों में बसे गांवों को जोड़ने वाले 3 लकड़ी के पुल और 1 ट्राली पानी के तेज बहाव में भी बह गए हैं। वहीं धारचूला में खतरे के निशान के ऊपर बह रही काली नदी से धारचूला कस्बे के साथ ही अनेक गांवों को खतरा पैदा हो गया है। धारचूला के खटखोला गांव पूरी तरह खतरे की जद में आ गया है, जिसे देखते हुए उप जिलाधिकारी ने तमाम विभागीय अधिकारियों और जनप्रतिनिधियों के साथ मौके का मुआयना कर अधिकारियों को तुरंत राहत बचाव कार्य शुरू करने के निर्देश दिए हैं। पिथौरागढ़ जिले में हर तरफ बारिश से लगभग यही हाल है। कहीं पहाड़ों, मलबा और बोल्डर गिर रहे हैं, तो कहीं नदियों ने तांडव मचाया हुआ है। पिछले 4 दिनों से लगातार हो रही बारिश और नदियों के विकराल रूप को देखकर लोग बेहद डरे हुए हैं। धारचूला नगर में घटखोला के ऊपर जो बस्ती है उसको खतरा उत्पन्न हो गया है। काली नदी में जबरदस्त जो है बाढ़ आई हुई है। तो इसके संबंध में जो है हमारे द्वारा सिंचाई विभाग, PWD, नगर पालिका और राजस्व निरीक्षक, उप निरीक्षक को लेकर के और संभ्रांत नागरिकों को लेकर के, रंग संस्था के प्रतिनिधियों को लेकर के हमने इसका मौका निरीक्षण किया। और निरीक्षण में हमने देखा कि काली नदी का जल स्तर काफी बढ़ा हुआ है, जिससे वहां पर जो है पहले से ही सुरक्षा दीवार सिंचाई विभाग द्वारा बनाई गई है, उसके ऊपर से पानी आ रहा है और सुरक्षा दीवार को भी जो है डैमेज कर रहा है। साथ ही साथ वहां जो है सड़क का भी निर्माण किया गया है, उसको भी डैमेज कर दिया है। तो तत्काल हमारे द्वारा जो है मौके पर ही DM साहब को और आयुक्त महोदय को मौके पर जो है बातचीत की गई।